पुरानी खांसी दूर करने के घरेलू उपाय नंबर 1 चम्मच शहद में कुछ बूंद अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 बार लेने से गले की सूजन कम होती है और पुरानी खांसी में राहत मिलती है। नंबर 2 एक चुटकी मुलैठी पाउडर को गर्म पानी के साथ लीजिए, इससे कफ ढीला होता है और गले की खराश में आराम मिलता है। नंबर 3 5 तुलसी के पत्ते, 2 काली मिर्च और थोड़ा सा अदरक उबाल कर काढ़ा बनाइए। दिन में 2 बार इसे पीने से खांसी में तेजी से आराम मिलता है। ऐसे और भी हेल्थ टिप्स के लिए हमें फॉलो कीजिए।